इस बार मैं आप सबके लिए एक बहुत ही उपयोगी नुस्खा लाई हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं, ठंड का मौसम शुरू हो गया है और इस मौसम में खांसी होना, गले में खराश होना, गले में कांटे होना और गला दुखना एक आम बात है। तो आइए गले की इन परेशानियों से राहत पाने के लिए वीडियो देखते हैं। सबसे पहले हम अदरक का रस लेंगे। अदरक के रस की 5-6 बूंदें 1 टेबल स्पून में ले लीजिए। फिर रस को शहद के साथ मिलाएंगे। उसको अच्छे से मिला लेंगे। बस तैयार है घरेलू नुस्खों से बनी दवा, जिसको आप भी ले सकते हैं और बच्चों को भी दे सकते हैं। इस दवा को रात में सोते समय लेना है व इसके बाद पानी नहीं पीना है। ध्यान रखें, बच्चों के लिए अदरक के रस की मात्रा को आधा कर लीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और जिनको यह दिक्कत है उन्हें शेयर कीजिए। थैंक यू।